आपके पास इन्फिनिक्स हॉट 40 आई है, 50 आई है, या फिर कोई और फ़ोन है, तो उसके अंदर कैमरा साउंड हो या फिर कैमरा टाइमर, उसको कैसे बंद कर सकते हैं। यानी कि जब भी आप कैमरा पे जाते हो तो इस तरह से जब भी फ़ोटो क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपका बार बार टाइमर आता है। तो इस टाइमर को बंद करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पे जाना है सेटिंग पे। यहाँ पे आपको दिख जाएगा टाइमर, इस पर आपको टैप करके ऑफ पे कर देना है। ठीक है, तो यहाँ से आपका कैमरा टाइमर बंद हो जाता है। अब रही बात कैमरा साउंड की, ऐसे जब फोटो क्लिक करते हो तो बार बार क्लिक क्लिक का साउंड आता है। तो इसको बंद करने के लिए वापस से सेटिंग पे जाना है। फर्स्ट नंबर पर जो दिख जाएगा ये वाला आइकन स्पीकर का, इसको जाके आपको डिजेबल कर देना है। डिजेबल करने के बाद अब कोई भी फ़ोटो क्लिक करोगे यहाँ पर आपका ना साउंड आएगा, ना ही आपके फ़ोन में टाइमर आएगा। तो यहाँ से कर लेना है। बाकी एक और सेटिंग होती है, जैसे कि मान चलो आपके फ़ोन में ग्रिड लाइन आती है, तो यहाँ पे आप ग्रिड लाइन को भी ऐसे रिमूव कर सकते हो यहाँ से जाके। तो अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए नमस्कार।